हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। मैं आपका दोस्त कासिम रशीद। ये जो विजुअल्स आप सब मेरे साथ देख रहे हो, श्रीनगर हॉस्पिटल की विजुअल्स देख सकते हो। यहाँ पे आप सब ये साफ साफ देख सकते हो कि किस तरह एक दीवार गाड़ियों के ऊपर गिर जाती है, जिससे बहुत सारे 10 से ज़्यादा गाड़ियाँ इसकी जद में आ जाती है, मतलब कि बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाती है। आप सबको पता होगा कि हमारे पूरे कश्मीर में पिछले कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा बारिशें गिर रही थी, जिसकी वजह से ये सीन सामने आ रहे हैं। एंड दूसरी वीडियो के लिए ये जो आप सब मेरे साथ देख सकते हो, ये फोटो देख सकते हो, ये श्रीनगर की फोटो है। तो आप सब मेरे साथ देख सकते हो इतना ज्यादा फ्लड आने के चांसेस वहां पे है। तो ऑटो रिक्शा जो है, बैटरी ऑटो जो था, वो आप सब देख सकते हो किस तरह इसका एक्सीडेंट हो गया एंड ये ड्राइवर जो है उसके ऊपर चढ़ गया है। तो ऐसे कोई सीन्स हमारे श्रीनगर से आज सामने आया है। और भी वीडियो क्लिप्स आप सब देख सकते हो। ये काफी सारी जगहों पे इस वक्त फ्लड आने के चांसेस है और काफी सारी जगहों पे इस वक्त फ्लड आ चुका है। तो आप सबको मैं बता दूं, इस वक्त जो है वो रेड अलर्ट किया गया है पूरे कश्मीर को नेक्स्ट 2 दिनों के लिए। तो आप सबको मैं कश्मीर वेदर भी साफ साफ क्लियर करने की कोशिश कर दूंगा। तो मेहरबानी करके अगर आप सब वीडियो को यहाँ तक देख रहे हो, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके रख देना, क्योंकि इस चैनल पे हम जम्मू एंड कश्मीर के रिलेटेड सारे अपडेट्स लेके आते हैं। तो दोस्तों, आप सबको मैं बता दूं, काफी सारे स्कूलों पे भी जो बच्चों को है वो छुट्टी की गई है, क्योंकि वेदर कंडीशन बहुत ज्यादा खराब थी। बच्चे जो है बीमार हो सकते हैं, या काफी सारी जगहों पे रोड्स भी ब्लॉक हो गया है। जिस तरह के आप सबने विजुअल्स देखे हैं कि इतना ज्यादा बारिशें गिर रही है हमारे पूरे कश्मीर में, तो रोड्स ब्लॉक होना तय है। तो आप सबको पता होगा कि हमारे पूरे कश्मीर में उतना ज्यादा अच्छा ड्रेनेज सिस्टम नहीं है, जिसकी वजह से यहाँ पे फ्लड आता है अगर कंटिन्यूसली 2-3 दिनों के लिए बारिश गिर जाता है। और यहाँ पे आप सब देख सकते हो ये वीडियो क्लिप, ये हमारे कुपवारा की वीडियो क्लिप है, जहाँ पे इस वक्त जो आप सब देख सकते हो पानी का मिकदार जो है वो कितना ज्यादा बढ़ चुका है। और उसके साथ साथ ये कुलगाम की वीडियो क्लिप भी आप सब मेरे साथ देख सकते हो, वहाँ पे भी फ्लड सिचुएशन पैदा हो चुकी है। इन शॉर्ट आप सबको मैं बता दूं, पूरे कश्मीर को नेक्स्ट 2 दिनों के लिए रेड अलर्ट किया गया है। मतलब कि 2 दिनों में पूरे कश्मीर में बहुत ज्यादा फ्लड आ सकता है काफी सारी जगहों पे। मतलब कि जिन जगहों पे पिछले कुछ सालों से फ्लड आता हुआ करता था, उन सालों में इस बार भी जो है वो रेड अलर्ट किया गया, क्योंकि जहाँ पे नाले मावर हैं उनमें फ्लड आ सकता है। बाकी आप सबकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मेहरबानी करके वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर लेना। मेरा हक था वीडियो बनाना, अब आपका हक है इस इन्फॉर्मेशन को दूसरे भाइयों तक जरूर शेयर कर लेना। मिलता है किसी नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज, टेक केयर, बाय बाय।